और इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में हम कोरोना से संक्रमित जो लोग हैं उनके बारे में बात करते हैं और कई दर्शक जो हैं हमारे वो सवाल पूछते हैं। हमारे साथ खास मेहमान होते हैं, डॉक्टर्स को हम बुलाते हैं इस खास शो में और कोशिश रहती है कि जितने भी लोगों के मन में कोरोना से जुड़े जो सवाल हैं उनके जवाब मिल सके ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सके, एहतियात बरत सके। हमारे साथ आज डॉक्टर नवल के विक्रम है एम्स अस्पताल से, इसके अलावा डॉक्टर विजय सक्सेना स्मार्ट सिटी हॉस्पिटल भोपाल से भी हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन डॉक्टर नवल, इससे पहले कि कोई कॉलर अभी तक हमसे जुड़े, सबसे पहले मैं आपसे यहाँ पर ये पूछना चाहूंगी कि तमाम एहतियातों के बारे में बात कर ली गई है, लक्षणों के बारे में लोगों ने जान लिया है, लेकिन अब अलग तरह के लोगों के मन में शक जो है वो आने लगे हैं। किसी का ये भी पूछना है कि अगर कोई मच्छर, अगर किसी मच्छर ने अगर कोरोना पॉजिटिव मरीज को काटा हो और उसके बाद वो किसी दूसरे मरीज को काटे तो क्या उन्हें कोरोना हो सकता है। इसके अलावा मक्खी के बारे में पूछा जा रहा है कि क्या मक्खी के जरिए भी कोरोना फैल सकता है। डॉक्टर साहब सुन पा रहे हैं आप? जी डॉक्टर नवल, अगर आप हमें सुन पा रहे हो, हमारे साथ एक कॉलर हैं भावेश। भावेश, आप अपना सवाल पूछिए। जी भावेश। It's a wet cough, she gets phlegm और बीच बीच में कुछ रनी नोज भी है, बट लाइक कभी होता है कभी नहीं होता है। शी डज नॉट हैव फीवर, सो जस्ट वांट टू चेक। हेलो जी डॉक्टर विजय, आप सुन पाए? जी जी डॉक्टर नवल, आप जवाब दीजिए। जी, जैसा कि ये बता रहे हैं, सिम्टम कुछ वेट कॉफ और रनी नोज है कि तो ऐसी सिचुएशन अगर इनके आसपास कोई ऐसा है जिसको कोरोना ये इन्फेक्शन है या किसी के कांटेक्ट में आए हैं, तो ये हेल्पलाइन जो है उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं और उसके थ्रू अगर जरूरत होगी तो इनका टेस्ट किया जाएगा। जी पानीपत से हमारे साथ सरोज है। सरोज, अपना सवाल पूछे। नमस्कार डॉक्टर साहब। हेलो जी, पूछिए, सवाल पूछिए। हाँ, मैं ये पूछ रही थी कि जैसे मटके से पानी लिया गिलास से और उसको हाथ की उंगली से जो है दांत साफ कर लेते हैं और थाली जो बर्तन जिसमें हम खाते हैं उसको चाट लेते, तो क्या इससे इन्फेक्शन बढ़ने का भी खतरा है? डॉक्टर नवल। हेलो जी, इससे इन्फेक्शन का कोई खतरा नहीं है। जी डॉक्टर विजय, आपको आवाज आ रही है? या आवाज आ रही है। जी जी जी। तो यहाँ पर हम डॉक्टर विजय यह भी यहाँ पर जानना चाह रहे थे कि मक्खी और मच्छर को लेकर भी लोगों के मन में थोड़े से सवाल हैं कि क्या उनके जरिए भी कोरोना फैल सकता है, अगर आप उस पर लोगों को जानकारी देना चाहें। देखिए, वैसे तो कोरोना जो है वो जानवरों से फैलने वाला एक बीमारी हुआ करता था, जो अभी कोविड-19 जो अभी नया स्ट्रेन है ये इंसान से इंसान को फैल रहा है। लेकिन इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अभी इस तरह की कोई भी रिसर्च या इस तरह की कोई भी केसेस नहीं आए हैं जिसमें कि मच्छर या मक्खियों से भी ये फैल सकता है, इस तरह की बात की जाए। लेकिन डेफिनेटली ये फोमाइट्स की हम जो बात करते हैं, फोमाइट्स मतलब आपने खांसा और छींका और वो जो चीजें हैं, जो वायरस है आपके ड्रॉपलेट से जाके किसी सरफेस पे गया और सरफेस को टच करने से हो सकता है, तो फोमाइट्स कुछ भी हो सकता है। इन दैट केस अगर आप किसी सरफेस पे कोई वायरस को छोड़ रहे हैं फोमाइट्स बना के उसको, और वहां से मक्खी उसको लेके जाके किसी तीसरी जगह पे वायरस को छोड़ रही है, तो इस तरह से वो स्प्रेड होने का एक चांस बन सकता है। पर इस तरह की अभी रिसेंट रिसर्च में कोविड-19 के लिए 19 के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। जी गुजरात से कॉलर है हमारे साथ, लुकमान हुसैन है। जी, अपना सवाल पूछे। जी सर। जी सवाल पूछिए। मेरा सवाल ये है कि हमारे देश में जो स्वाइन फ्लू आता है वो सर्दियों के मौसम में आता है और गर्मी तक फिनिश हो जाता है, तो क्या ये कोरोना का संक्रमण कितने महीनों तक रह सकता है? और क्या इसकी, हमने स्वाइन फ्लू की तो दवा नहीं ढूंढी, मगर क्या कोरोना की दवा हम ढूंढ पाएंगे? जी डॉक्टर नवल। देखिए,
स्वाइन फ्लू की तरह ये भी एक तरह का फ्लू वायरस है। तो अभी तक क्योंकि ये नया वायरस है, इसके बारे में इतना नहीं पता है कि ये गर्मी होगी या कितने तापमान पे जाकर के निष्क्रिय हो जाएगा। हो सकता है, हम ये सोच के चल रहे हैं कि शायद जिस तरह से फ्लू के मामले गर्मी और ज्यादा ह्यूमिडिटी होती है उसमें कम हो जाते हैं, तो हो सकता है कि उसकी वजह से उसी तरह ये वायरस भी बिहेव करे। मगर आगे कैसे बिहेव करेगा, इस बात पे अनुसंधान चल रहा है। सारे देश जो है सारे इस मामले में देख रहे हैं। जहां तक दवाई का सवाल है, इस समय हमारे पास कोविड-19 या इस वायरस के लिए कोई अचूक दवाई नहीं है। कुछ दवाइयां हैं जिनका इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनके क्लिनिकल ट्रायल किए जा रहे हैं, मगर वो कोई परफेक्ट दवाई अभी तक हमारे पास नहीं है। बचाव ही, सिर्फ इससे बचाव ही रखना या दूरी रखना, हाथ साफ करके रखना, बचाव ही करना सबसे जरूरी। जी, तो बचाव ही यहाँ पर इस वक्त सबसे बड़ा उपाय है। केरल से डॉक्टर कृष्णा नाव एक हमारे कॉलर हैं। जी राव साहब, अपना सवाल पूछें। Okay. I am a practicing gynecologist in Kerala. जी Hello, can you hear me? यस सर, आप सवाल पूछिए सर। Yeah. I want to know whether we have any data regarding the outcome of treatment of COVID-19 patients with HCQ in our Indian scenario. And the second question is, what about with ivermectin? Do you have any data? डॉक्टर विजय। यस डॉक्टर साहब, ऐसा है कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का जो यूज की बात कर रहे हैं, सिंस ये एक इम्यूनोमॉड्यूलेटर है, इट्स एन इम्यूनोमॉड्यूलेटर। सो हम इसको काफी सारी बीमारियों में यहाँ यूज कर रहे हैं, मोस्टली रूमेटॉइड आर्थराइटिस और इस तरह की जो बीमारियां हैं उसमें हम यूज करते हैं। और मलेरिया में इसको क्लोरोक्वीन को यूज किया जाता था हमारे यहाँ पहले। देखिए, ऐसा कोई भी, मैंने जैसे बात हो रही है कि इट्स न्यू स्ट्रेन, ये अभी नई स्ट्रेन है कोरोना की, सो इसके बारे में बहुत सारी रिसर्च अभी चल रही हैं। WHO ने ऐसी कोई गाइडलाइन अभी नहीं दी है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को लेके, बट ICMR ने डेफिनेटली बात की है। और ये एक्चुअली वायरल किलर नहीं है, वायरस किलर नहीं है, इट्स नॉट, वायरस को मार नहीं देगी ये मेडिसिन, बट डेफिनेटली उसके मल्टीप्लिकेशन को ये रोकती है। सो ICMR ने गाइडलाइंस दी हैं रिगार्डिंग हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की, आप जो हेल्थ वर्कर्स हैं या जो क्लोज कांटेक्ट में हैं वो लोग ले सकते हैं। और दूसरा सवाल क्या था आपका, मैं सुन नहीं पाया। जी सर, हम अगला कॉलर अब हम ले लेते हैं। यहाँ पर बिहार मोतिहारी से राज हैं। जी राज, अपना सवाल पूछें। मैं राज बोल रहा हूँ मोतिहारी से, और मेरा सवाल ये है कि मतलब सिवान जिला जो है मेरे करीब में है, मोतिहारी से 40-50 किलोमीटर करीब में है। वहाँ बहुत सारे संक्रमित लोग हैं। हम लोग को भी डर है कि हम लोग कैसे बचे कि मतलब यहाँ कोरोना न हो पाए, और कोरोना का यहाँ जो है। जी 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 डॉक्टर नवल। देखिए, अगर वो 40-50 किलोमीटर दूर है तो आप निश्चिंत रहिए, बस इस बात का ध्यान रखिए कि आप वहां ना जाएं या वहां से कोई ना आए बाहर। क्योंकि जो अगर वो बहुत ज्यादा वहां पे मरीज हैं तो डेफिनेटली प्रशासन ने उस जगह को बंद किया होगा ताकि वहां से ज्यादा कोई आवाजाही ना हो सके लोगों की। तो इतना ही काफी है रोकने के लिए, मगर ऐसा नहीं है कि ये किसी तरह वहां से यहाँ आपके पास आ जाएगा। हाँ, अगर कोई संक्रमित व्यक्ति आता है आपके जिले में, आपकी लोकेलिटी में, तो ये फैल सकता है। नहीं तो आप घबराइए नहीं, आप निश्चिंत रहिए, और मगर बस दूरी बनाए रखिए लोगों से, अपने हाथ साफ करके रखिए, इससे आपका बचाव होगा। एक और इंदौर से हमारे साथ कॉलर जुड़े हैं, चैन सिंह हैं, अपना सवाल पूछें। हाँ जी, मेरा पहला सवाल है कि फ्रूट्स मुझे खाने होते हैं, तो फ्रूट क्या सब लोग हाथ लगाते हैं दुकान पे, तो उसको क्या खा सकते हैं, सब्जी या फ्रूट को? जी डॉक्टर विजय। या देखिए, सब्जी या फ्रूट्स को आप खा सकते हैं, लेकिन अच्छा होगा कि आप ऐसे फलों का सेवन करें जिनको ऊपर से हम छिलका हटा के खाते हैं। पहली बात तो हम जब फलों को लेके आ रहे हैं उसको थोड़ा सा पानी से साफ करके उसको क्लीन कर लें, और ऐसे फलों का सेवन करें जिसका हम ऊपर का लेयर हटा के खाते हैं। इस तरह के फलों का आप सेवन कर सकते हैं। रही बात सब्जियों की, सब्जियों को भी पानी से साफ कर सकते हैं, पानी से थोड़ी ज्यादा देर तक साफ करके। और हम कच्ची सब्जियां अभी अवॉइड करें तो ज्यादा अच्छा होगा, बिकॉज हमें नहीं पता वो किस तरह के क्षेत्र से आ रही हैं और किस तरह से वो साफ सफाई से आ रही हैं। सो हम कच्ची सब्जियों का सेवन ना करें, और फल को हम ऊपर का छिलका हटा के बिल्कुल खाएं, और खाना ही चाहिए।
जी, हमारे पीसीआर डायरेक्टर हैं प्रवीण, वो भी डॉक्टर साहब जानना चाह रहे हैं। डॉक्टर नवल, आपसे मैं जवाब यहाँ पर चाहूंगी। वो ये पूछना चाह रहे हैं कि जब कोई कोरोना का मरीज जो पॉजिटिव था, अगर वो ठीक हो रहा है तो बाद में शुरुआती और बाद के लक्षण जो है वो क्या है? ठीक होने के बाद किस तरह से आप लोग इस कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि वो ठीक हो गए हैं, और बाद में जो टेस्ट होते हैं वो कितने दिनों के बाद किए जाते हैं ये जानने के लिए कि वो ठीक हो चुके हैं या नहीं? अगर किसी का कोई पॉजिटिव आते हैं, किसी को ये पॉजिटिव आता है और उनको सिम्टम होते हैं, जो कॉमन सिम्टम होते हैं, बुखार, खांसी है या सांस में दिक्कत, तो ये अगर सिम्टम ठीक हो जाते हैं तो उसके बाद जरूरी है कि उनका टेस्ट दोबारा किया जाए, कम से कम 7 दिन के बाद। सिम्टम खत्म होने के 2 दिन बाद टेस्ट दोबारा किया जाए। एक टेस्ट अगर नेगेटिव आता है तो उसके 24 घंटे के बाद फिर एक टेस्ट किया जाए। अगर 2 टेस्ट नेगेटिव आते हैं 24 घंटे के अंतराल पे, तब कहा जा सकता है कि वो इस बीमारी से ठीक हो गए हैं। उस समय इनको कोई सिम्टम नहीं होते हैं, सारे सिम्टम हो जाते हैं। तो ये जरूरी है कि 2 टेस्ट को 24 घंटे के अंतराल पे अगर नेगेटिव है तभी कंफर्म किया जा सकता है कि वो ठीक हो चुके हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप दोनों हमारे साथ बने रहिए। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद कुछ और कॉलर्स को हम लेंगे। तो ब्रेक के बाद भी इस खास शो में आपका स्वागत है। हमारे दोनों खास मेहमान डॉक्टर नवल के विक्रम एम्स अस्पताल के और डॉक्टर विजय सक्सेना स्मार्ट सिटी हॉस्पिटल भोपाल से हमारे साथ बने हुए हैं। और इस वक्त हमारे साथ कॉलर हैं मोहाली से यशपाल सिंह है हमारे साथ। यशपाल, अपना सवाल पूछें। जी यशपाल। तो आपको हम यहाँ पर बता देते हैं कि इनका सवाल जो है, इन्होंने ये पूछा है कि घर बैठे कैसे चेक कर सकते हैं कि कोरोना है या नहीं है, और 10 सेकंड सांस रोकने वाला जो फैक्टर या उसको लेकर जो बात कही जा रही है वो क्या है? जी डॉक्टर विजय। देखिए, घर बैठे हम कैसे पता कर सकते हैं? देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है। काफी सारे पेशेंट हैं जो सिम्टोमेटिक भी नहीं है और कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। सांस लेने वाली जो बात आपने की है, घर बैठे आपको अगर कुछ बुखार या इस तरह के फ्लू लाइक सिम्टम्स हैं तो एक हम सस्पेक्ट कर सकते हैं उस सिचुएशन में जब हमारे पास में कोई हिस्ट्री है कांटेक्ट की, या हमारे आसपास के एरिया में कोई केस पाया गया है, या हम किसी के संपर्क में आए हैं, तो हम सस्पेक्ट करें कि हमें कोरोना हो सकता है। अदरवाइज ये सिंपल फ्लू भी हो सकता है, सीजनल फ्लू हो सकता है। दूसरी बात यह है कि अगर इस तरह की कोई चीज आपको लगती है और आपको लगता है कि सांस लेने की प्रॉब्लम हो रही है, तो इमीडिएटली अपने नजदीकी डॉक्टर के पास जाना जरूरी है। काउंट करके देखने की बात इसलिए है कि आपकी जो ब्रीदिंग कैपेसिटी है, आपकी जो वाइटल कैपेसिटी है, अगर वो अफेक्ट हो रही है तो डेफिनेटली कोरोना या कोई भी इलनेस है जो आपकी लंग्स को अफेक्ट कर रही है। अगर ऐसा कुछ भी है तो आप तुरंत जाके अपने डॉक्टर से संपर्क करें। जी, राजीव है हमारे साथ हिमाचल से। जी राजीव, अपना सवाल पूछे। हेलो। जी राजीव। यस मैम। सवाल पूछे। मैम, डॉक्टर नवल जी से मेरा सवाल ये है कि जैसे किसी ने ट्रैवल हिस्ट्री की है जैसे किसी स्टेट से, तो उसके जो सिम्टम्स में कितना समय लगता है, मतलब जैसे। जी डॉक्टर साहब, यहाँ पर ये जानना चाह रहे हैं कि ट्रैवल हिस्ट्री है इंटरस्टेट से, क्या खुद को ये आइसोलेट करें 2 हफ्ते के लिए, या ये क्या कर सकते हैं डॉक्टर नवल? हाँ, अगर आप कोरोना इन्फेक्शन के मामले सक्रिय, आपको कम से कम 2 हफ्ते 14 दिन तक अपने आप को आइसोलेट करके रखें घर में, क्योंकि अब तक जो देखा गया है इसके सिम्टम शुरू होने में 2 से लेकर के 14 दिन का समय लग सकता है। तो तब तक इस जो इंक्यूबेशन पीरियड जिसे हम कहते हैं, ये इतना लंबा होता है। ज्यादातर जो सिम्टम शुरू होते हैं 5 से लेकर 7वें दिन तक होते हैं, मगर वो 14 दिन तक भी हो सकते हैं। तो 14 दिन तक अपने आप को आप आइसोलेट रखिए, और 14 दिन में अगर आपको कोई सिम्टम नहीं होता है तो इसका मतलब ये होगा कि आपको वो संक्रमण नहीं लगा है। जी, एक और कॉलर है हमारे साथ, अशफाक हुसैन है हैदराबाद से। जी अशफाक, अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी मैडम, ये जो कोरोना का प्रॉब्लम चल रहा है,
जी, इन्होंने ये सवाल डॉक्टर साहब जानना चाहा है कि क्या जो लॉकडाउन हुआ है उससे कोरोना खत्म हो जाएगा, उनको ये पूछना है। डॉक्टर विजय। देखिए, कोरोना एक वायरल इलनेस है जो कि स्प्रेड हो रही है, हम सबको पता है, ड्रॉपलेट के थ्रू और फोमाइट्स के थ्रू। आप देखिए, इसमें अगर आपकी सोसाइटी, आपकी कम्युनिटी में ये पहुंच जाता है तो ये एक दूसरे से फैलेगा और स्प्रेड इसीलिए ज्यादा हुआ है एज कंपेयर टू अदर वायरसेस। इसका सिर्फ और सिर्फ आज की तारीख में, जब हम कोई दवाई हमारे पास में नहीं है और रिसर्च चल रहा है, वैक्सीन हमारे पास में नहीं है, ऐसी स्थिति में हमें एक दूसरे से डिस्टेंस बनाना, सोशल डिस्टेंसिंग करना ही इसका एक इलाज है, क्योंकि इसके थ्रू ही हम इसकी चेन को रोक सकते हैं। सो आप दूरी बना के रखेंगे। आप लॉकडाउन जो किया गया है उसका पर्पस भी वही है, आप दूरी बना के रखेंगे, आप थोड़ा आइसोलेट रहेंगे तो डेफिनेटली इसका चेन ब्रेक होगा और हम इसको इस तरह से ही रोक सकते हैं। जी, डॉक्टर नवल, यहाँ पर एक सवाल मैं भी आपसे जानना चाहूंगी कि कुछ ऐसी खबरें भी निकल कर आ रही हैं, अभी नोएडा से 2 मामले जहां पर आए हैं सामने कि 2 मरीज थे जो ठीक हो चुके थे, लेकिन दोबारा उनमें कोरोना के जो लक्षण हैं वो पाए गए हैं, कोरोना पॉजिटिव जो है वो आया है। तो उसकी क्या वजह हो सकती है और जो मरीज ठीक हो चुके हैं उन्हें आगे किस तरह की एहतियात बरतनी चाहिए? जी, कुछ मामले इस तरह से आए हुए हैं, हमारे देश से भी और बाहर से भी आए हैं, दक्षिण कोरिया या कुछ और देशों से भी, कि जो नेगेटिव डिक्लेयर कर दिए गए थे वो कुछ समय बाद फिर से उनको सिम्टम शुरू होते हैं और वो पॉजिटिव है। तो अब तक जो इसके बारे में कहा जा रहा है या पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि ये री इन्फेक्शन नहीं है, ये वायरस है मगर वो रीएक्टिवेट हो गया है, वो इनएक्टिवेट हो गया था जो पॉसिबली रीएक्टिवेट हो गया है। क्योंकि एक बार इन्फेक्शन जब होता है उसके बाद शरीर में उसकी विरोधी एंटीबॉडीज पैदा हो जाती हैं जो व्यक्ति को इन्फेक्शन से आगे फ्यूचर में बचा सकती हैं, मगर उन एंटीबॉडीज का असर कितने क्लैरिटी नहीं है, हो सकता है कुछ दिन तक रहे, हो सकता है कुछ महीनों तक रहे। वक्त की इतनी कमी है, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, मैं माफी चाहूंगी, लेकिन इस वक्त हमारे पास इतना ही है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि तमाम दर्शक जो हैं उन्हें अपने सवालों के जवाब मिले होंगे और दूसरे दर्शकों को भी इससे फायदा मिला होगा। और खासकर एहतियात बरतना बहुत जरूरी है। बार बार हमारे तमाम मेहमान जो हैं वो ये कह रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, दूरी बनाए रखें और बार बार हाथ धोएं, ये जरूर करना है जिससे आप अपने आप को बचा सकते हैं। तो इस कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।